एक छोटे से गांव में छोटू नाम का एक मासूम सा बच्चा रहता था। एक दिन रास्ते में उसे एक घायल चिड़िया मिली। छोटू ने बिना सोचे समझे उसे अपने घर ले गया, पानी दिया और उसकी देखभाल की। रात होते ही चिड़िया ठीक होकर उड़ने लगी और उड़ते उड़ते उसने छोटू पर एक हल्की सी रोशनी गिराई। तभी एक आवाज आई, जो दूसरों की मदद करता है उसके घर खुशियां जरूर आती है। और सच में छोटू की जिंदगी बदल गई। लेकिन चिड़िया रो रही है क्योंकि आपने फिर सब्सक्राइब नहीं किया।